ये मस्जिद का हम आज आए थे एक फ्रिज रिपेयर करने। ये अभी हम लेके जा रहे हैं, कल इंशाल्लाह डिलीवर करेंगे। ये हमारे अहमद भाई हैं, ये फ्रिज लेके जा रहे हैं अभी। ये मस्जिद है, ये इमाम का था फ्रिज। इंशाल्लाह अभी कल लाएंगे डिलीवर करने, तो फिर थोड़ी वीडियो बनाएंगे। अभी इसको लेके जा रहे हैं शॉप के ऊपर।